पाकिस्तान में इन दिनों एक तैयारे की चर्चा है और ये तैयारा कोई आम तैयारा नहीं बल्कि एक बिज़नेस जेट है, लग्जूरियस जेट है, बहुत ही महंगा तैयारा है। पाकिस्तान में मकामी मीडिया और सोशल मीडिया पर ये ख़बरें कुछ दिनों से सामने आ रही हैं कि पंजाब हुकूमत ने ये तैयारा ख़रीदा है। हमने पंजाब हुकूमत से रब्ता किया और उनकी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अज़मा बुखारी से इस बारे में जानने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने जवाब नहीं दिया। लेकिन कुछ रोज़ कबल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उनसे एक मकामी सहाफ़ी ने यह सवाल किया कि सोशल मीडिया पर एक जहाज़ की चर्चा है जिसके बारे में कहा जा रहा है कि वो अरबों मालियत का है और वो पंजाब हुकूमत ने ख़रीदा है और उसको चला रही है, तो इस बारे में बताएं। तो उन्होंने कहा कि पंजाब हुकूमत एक एयरलाइन पंजाब एयर के नाम से चलाने का इरादा रखती है, जिसके लिए उसे कुछ जहाज़ ख़रीदने हैं, कुछ लीज़ पर हासिल करने हैं, क्योंकि वो एक फ़्लीट बनाना चाहती है। ये उसी की एक कड़ी है और इसके बारे में मज़ीद तफसीलात वो बाद में जैसे कन्फर्म होंगी फिर बताएंगी। लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि क्या ये तैयारा लीज़ पर लिया गया या ख़रीदा गया और ये किस किस्म का तैयारा है, इसके बारे में भी उन्होंने कोई डिटेल्स नहीं दी हैं। इसके बारे में मकामी मीडिया के ऊपर बहुत सी खबरें सामने आ रही हैं कि ये जो गल्फ़ स्ट्रीम कंपनी है, जो कि गल्फ़ स्ट्रीम एरोस्पेस अमेरिकी कंपनी है जो कि बिज़नेस जेट्स बनाती है, ये उसका बनाया हुआ तैयारा है जो कि बहुत जदीद है। हमने इस हवाले से कुछ मालूमात हासिल करने की कोशिश की। एक सरकारी एहलकार जो इस बारे में मालूमात रखते हैं, उन्होंने BBC को बताया कि ये तैयारा बुनियादी तौर पर गल्फ़ स्ट्रीम G500 है, जो कि अमेरिकी कंपनी गल्फ़ स्ट्रीम एरोस्पेस का बनाया हुआ है। ये 2019 का मॉडल है और इसका रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो अमेरिका में रजिस्टर्ड है, जो कि N से शुरू होता है और S पर ख़त्म होता है। उन्होंने ये बताया कि ये तैयारा पहली मरतबा 28 दिसंबर को पाकिस्तान में लाहौर पहुंचा और उसके बाद डोमेस्टिक तौर पर तकरीबन 6 फरवरी से इसने उड़ना शुरू किया और तकरीबन 10 और 12 फरवरी के दरमियान ये लाहौर से क्वेटा और लाहौर से मियाँ वाली भी गया, जब इसका जो कॉल साइन था वो पंजाब 2 के नाम से था। उसके अलावा इस तैयारे ने, उन्होंने ये बताया कि लाहौर से इस्लामाबाद के नूर खान एयर बेस की तरफ भी सफ़र किए हैं। उन्होंने साथ ये भी बताया कि इसकी ओनरशिप जो है वो प्राइवेट है अब तक, और ये पाकिस्तान में अब तक रजिस्टर नहीं हुआ है, क्योंकि जो पाकिस्तान में तैयारे रजिस्टर होते हैं उनका जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, उसका जो प्रीफिक्स है वो AP या J इस्तेमाल होता है, जबकि इसका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसका प्रीफिक्स N है। गल्फ़ स्ट्रीम जो कंपनी है जो ये तैयारे तैयार करती है, उनकी वेबसाइट के मुताबिक ये इंतहाई एक लग्जूरियस तैयारा है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ मौजूद होती हैं, जिसमें बहुत आरामदेह सोफ़े हैं, डाइनिंग की फैसिलिटीज़ हैं। यानी अगर आप एक लॉन्ग हॉल फ़्लाइट के ऊपर हैं तो आप बहुत ही आराम के साथ उसके अंदर सफ़र कर सकें। और साथ ही इसके अंदर एक क्वालिटी ये भी है कि ये इंतहाई तेज़ रफ्तार के साथ एक बहुत लंबा फ़ासला भी तय कर सकता है। यानी ये बहुत ही तेज़ रफ्तार पर 8000 से ज़्यादा किलोमीटर का फ़ासला एक फ़्लाइट के अंदर तय कर सकता है। तो ये फ़ास्ट भी है और लग्जूरियस भी है, इसलिए ये बहुत महंगा भी है। इसकी कीमत उनकी वेबसाइट के मुताबिक 4.5 करोड़ अमरीकी डॉलर से ज़्यादा बताई जा रही है। इस तरह के तैयारे जो स्टेट्स के हेड्स होते हैं या बहुत इंपॉर्टेंट लोग होते हैं वो इस्तेमाल करते हैं, या फिर बिज़नेस टाइकून्स जो बहुत ही अमीर लोग होते हैं वो इस्तेमाल करते हैं।